نتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين صدق الله العظيم. मेरे दोस्तों और साथियों और मेरी माओं बहनों और बेटियों, सूरह लुकमान की चंद आयतें तिलावत की हैं। सूरह लुकमान की इब्तदाई पांच आयतों पर पहले बात अर्ज कर चुका, छठी आयत इस पर भी कुछ गुफ्तगू हुई, मजीद कुछ बातें इसमें भी बयान करना मकसूद है। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ، اور کچھ لوگ وہ ہیں جو اللہ سے غافل کرنے والی باتوں کے خریدار بنتے ہیں تاکہ ان کے ذریعے لوگوں کو بغیر سمجھے اللہ کے راستے سے بھٹکائیں، وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا اور اس کا مذاق اڑائیں، أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ इन्हीं लोगों को वो अजाब होगा जो जलील करके रख देगा। वैजा तुत्ता अलैही आयातुना, और जब ऐसे शख्स के सामने हमारी आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं, वल्ला मुस्तकबिरन का अल्लम यस्माहा, तो वो पूरे तकब्बुर के साथ मुंह मोड़ लेता है जैसे उसने सुना ही नहीं। का अन्नफी उजुनई ही वकरा, गोया के उसके दोनों कानों में बहरापन है। فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ, तो इसको एक दुख देने वाले आजाब की खुशखबरी सुना दीजिए। إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ جَنَّاتُ النَّعِيمِ, हाँ अलबत्ता जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए उनके लिए नेमतों के बागात हैं। خَالِدِينَ فِيهَا, जिनमें वो हमेशा रहेंगे। وَعَدَ اللَّهِ حَقًّا, ये अल्लाह का सच्चा वादा है। وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, वो इक्तदार का भी मालिक है, हिकमत का भी मालिक है। خَلَقَ السَّمَاوَاتِ بِغَيْرِ عَمَدٍ تَرَوْنَهَا, जिसने आसमानों को सुतूनों के बगैर पैदा किया, ऐसे सुतूनों के बगैर पैदा किया जो तुम्हें नजर आ सके। وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِكُمْ, और जमीन में पहाड़ों के लंगर डाल दिए ताकि वो तो जमीन तुम्हें लेकर डगमगाए नहीं।
وَبَثَّ فِيهَا مِنْ كُلِّ دَابَّةٍ اور اس میں ہر قسم کے جانور پھیلا دیے. وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً اور ہم نے آسمان سے پانی برسایا. فَأَنبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ پھر اس میں ہر قابل قدر قسم کے نباتات اگائے. هَذَا خَلْقُ اللَّهِ یہ اللہ کی تخلیق ہے. فَأَرُونِي مَاذَا خَلَقَ الَّذِينَ مِن دُونِي اب ذرا مجھے دکھلاؤ اللہ کے سوا کسی نے کیا پیدا کیا ہے. بل الظالمون فی ضلال مبین بات دراصل یہ ہے یہ ظالم لوگ کھلی گمراہی میں مبتلا ہے. آیت نمبر 6 اس میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ ارشاد فرمایا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو ایسی باتوں کے خریدار ہیں کہ جن کے ذریعے اللہ کے راستے سے لوگوں کو بھٹکایا جائے اور وہ اس کو مذاق بنائے. یہ میں عرض کر چکا ہوں کہ ایک شخص نظر ابن حارث یہ لونڈی خرید کر لاتا تھا جو گانا گاتی تھی اور لوگوں کو کہتا تھا کہ یہ اس کا گانا زیادہ اچھا ہے یا قرآن اچھا ہے نعوذ باللہ. اس کے ذریعے لوگوں کو روکتا تھا. اس کی تفصیل میں گزشتہ سے پیوستہ تفصیلاً عرض کر چکا کہ گانا سننا یا گانا گانا یہ اس کے بارے میں قرآن و حدیث میں کیا کیا وعیدیں آئی ہیں. یہاں قرآن کریم میں فرمایا لہو الحدیث لہون یہ ہر ایسے کام کو کیا کہا جاتا ہے جس کا نہ دنیا میں فائدہ ہے نہ آخرت میں فائدہ. یہ اچھی طرح سمجھ لیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو زندگی دی ہے بڑی اہم اہم اور یہ زندگی کا ایک ایک وقت بڑا قیمتی ہے بڑا قیمتی ہے. یہ زندگی کا جو وقت ہے نا ہمارے پاس یہ سونے سے بھی زیادہ قیمتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ سونا اگر تھا چلا گیا واپس مل سکتا ہے, جو وقت میرا اور آپ کا چلا گیا یہ واپس نہیں مل سکتا. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین اور ان کی اتباع کرنے والے ان کی پیروی کرنے والے جتنے لوگ آج تک ہیں ان لوگوں کے نزدیک اس وقت سونے سے بھی زیادہ قیمتی ہے. پیسہ کوئی مانگ لے دے دیتے ہیں اپنا وقت کسی کو نہیں دیتے. کیوں نہیں دیتے؟ کہ یہ میں اپنا وقت قیمتی بنا لوں, دین کے اندر لگا دوں, اللہ کے احکام کے اندر لگا دوں, اتنا ان کے نزدیک قیمتی ہے. تو اس کو سمجھے کہ ہم دنیا میں یہ کھیل کود کرنے کے لیے پیدا نہیں ہوئے. ہم دنیا کے اندر جس مقصد کے لیے آئے اس مقصد کے اندر اپنے آپ کو لگانا ہے اور وہ مقصد اللہ کی عبادت ہے. لیکن ایک غلط فہمی لوگوں کے ذہن میں ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں جب دین پر عمل کرنے لگو تو خشک بن جاؤ. ہے نا, دین پر عمل شروع ہوا, نمازوں کے پابند ہو گئے, روزوں کے پابند ہو گئے, تلاوت بھی الحمدللہ روز ہو رہی ہے اور ذکر و اذکار بھی ہو رہا ہے, ساتھ خشکی بھی آ گئی, اب وہ ہنستا ہی نہیں ہے, بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھ کر بات ہی نہیں کرتا, کوئی تفریحی کام کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. دوسرے بندے سمجھتے شاید دین میں آ کر بندے میں خشکی آ جاتی ہے. یہ ان کا طریقہ غلط ہے. اس کی تھوڑی سی میں یہاں وضاحت ضرور کرنا چاہتا ہوں کہ دین میں ہمیں ہر تفریح سے منع نہیں کیا. دین نے تو کہا ہے تفریح کرو, کہاں کہا ہے وہ بھی میں تفصیل تھوڑی سی عرض کروں گا انشاءاللہ, کہ جس سے بات ذہنوں میں بیٹھنی چاہیے, عورتوں کو بھی سمجھنا چاہیے. یہ بعض عورتیں بھی ایسی جو ذکر و اذکار میں لگ گئی, تلاوت میں لگ گئی, اب چہرے پر 12 بجے رہتے ہیں, کوئی اچھی بات بھی سن لی ہنسی والی بات, مسکراہٹ نہیں آئے گی, سمجھتے کہ شاید مسکرانا گناہ ہے. ہے نا, مسکرانا گناہ ہے, ہنسنا گناہ ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور پر ہمیشہ تبسم رہا کرتا تھا, سبحان اللہ, تبسم مسکرانا, صرف چہرے کے اوپر کھلکھلاہٹ. اور 2 مرتبہ آپ ایسے ہنسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھیں مبارک بھی اندر سے نظر آئی. اگر یہ گناہ تھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ کیوں ہنسے؟ یہ کوئی ہنسنا کوئی جرم نہیں ہے, تفریح شریعت نے دی ہے, کہ خشکی میں نہ رہو, اپنی طبیعت کے اندر تفریح ہونی چاہیے اور سب تفریح کرتے رہے. حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کو سکھائی, حدیث شریف میں بتایا ہے. تو اب لفظ سے میں تھوڑی سی بات عرض کروں, کون سا کھیل جائز نہیں, کون سا کھیل جائز ہے؟ کیونکہ لعب کا معنی کھیل کود. یہاں قرآن کریم نے کون سے کھیل کو منع کیا؟ ایک وہ کھیل ہے کہ جن کی حدیث شریف میں ممانعت آ گئی, وہ منع ہے,
वो करना किसी के लिए जायज नहीं। शतरंज खेलना मना है, नाजायज है, इसको खेलने की इजाजत नहीं। कोई भी दलीलें दे, हदीस शरीफ में हुजूर ने मना फरमा दिया, यही सबसे बड़ी दलील है भाई, ये समझ ले। पहली बात हो गई, शतरंज खेलने की किसी को इजाजत नहीं। कबूतरबाजी करना हदीस शरीफ में मना फरमा दिया। एक आदमी कबूतर के पीछे भाग रहा था, हुजूर ने फरमाया शैतान शैतान के पीछे भाग रहा है। अब आप अंदाजा लगाएं, कबूतरबाजी भी हमारे यहां आम है। जानवरों की लड़ाई, मुर्ग लड़ाना नाजायज है, मना कर दिया गया, ये कोई खेल नहीं है। जानवरों का लड़ाया जाता है आपस में, मुर्गों को, इसके अलावा भैंसे ऐसे पाल रखे हैं, आपस में लड़ाइयां होती हैं, नाजायज है, जायज नहीं। ये हदीस शरीफ में मुमानियत फरमा दी गई। एक चूसर एक खेल है, ये भी शतरंज की तरह है, इसके खेलने की भी हदीस में मुमानियत आ गई, जायज नहीं। ये समझ ले जहन में आ गया, ये खेल जायज नहीं है, इसकी मुमानियत है। अब चाहे वो आप गेम की सूरत में खेलें, चाहे आप दूसरों के साथ बैठकर खेलें, नाजायज है। कुछ खेल ऐसे हैं कि जिनके अंदर इंसान किसी हराम काम का मुर्तकिब होता है, नाजायज काम का मुर्तकिब होता है, ऐसे खेल खेलना भी जायज नहीं। हर ऐसा खेल जिसमें इंसान का सतर खुल जाए, जायज नहीं। लिहाजा कोई भी खेल हो, कोई भी खेल बंदा खेले इस तरह कि चड्डी पहन ले, इंसान मर्दों का जो सतर है वो नाप से लेकर घुटने तक है, इसको छुपाना जरूरी है, इसको खोलना नाजायज है। अगर बंदा तन्हाई में बैठा है तो भी इस सतर को छुपाना फर्ज है, ये समझ लें अच्छे तरीके से। आज इसके अंदर बड़ी कोताही है, तन्हाई की मैं बात कर रहा हूं, तन्हाई में बैठा है तो भी नाप से लेकर घुटना भी दाखिल है सतर में, छुपा हुआ होना चाहिए, इल्ला ये कि जहां शरीयत ने इजाजत दी है, बैतुल खला में जाएगा या अपनी हलाल ख्वाहिश पूरी करनी है वहां पर, वरना मना है। यहां पर औरतें भी, औरतों का तो पूरा जिस्म ही सतर है, औरत का ऐसा खेल खेलना मर्दों के सामने कि जिसमें उसके जिस्म के आजा वाजे हो, नाजायज होगा, ये बात समझ लें अच्छे तरीके से। लिहाजा हर ऐसी खेल, अगर कोई फुटबॉल इस तरह खेलता है कि वो छोटे सा नीकर पहन ले और उसके घुटने भी खुले हुए हैं, ऊपर राने भी खुली हुई हैं, ये खेल खेलना भी नाजायज हो जाएगा, क्योंकि शरीयत का हुक्म टूट रहा है, इसकी इजाजत नहीं है, इसको इजाजत नहीं है, ये नहीं कर सकते। उसमें जुआ है, आपस में जुआ खेलना शुरू कर दिया, चाहे वो जायज खेल क्यों ना हो, अगर उसमें शर्त लगा ली, जुआ हो गया, नाजायज है। और जुए के अंदर होता क्या है, जुए में होता है मेरे पास जो माल है या तो ये भी गया या दूसरे का माल लेकर आया, जुए में होता है। आमतौर पर दुकानों के अंदर कैरम बोर्ड और दूसरे खेल रखे हुए हैं, और उनमें जो हार गया वो खेलने जीतने वाले का भी पैसा देगा, अपना पैसा भी देगा, गलत है, जायज नहीं है, कमाई करने की इजाजत नहीं है, मना करना चाहिए, जो ऐसा कर रहा है उसको समझाना चाहिए, ये ऐसा इसकी इजाजत नहीं, शरीयत का हुक्म टूट रहा है, इसकी इजाजत नहीं है। तो हर ऐसा काम जिसमें शरीयत का हुक्म टूटे उसकी इजाजत नहीं, उसको नहीं खेल सकते, हराम है। या ऐसा अमल है जिसका ना दीन में फायदा है ना दुनिया में, दीन का तो फायदा है ही नहीं, दुनिया का फायदा क्या होता है, दुनिया का फायदा यह होता है हमारा जिस्म चुस्त हो जाए, तबीयत के अंदर शगुफ्तगी आ जाए। हाँ जी, ऐसा खेल खेल हो तो यह दुनियावी एतबार से जिस्म को फायदा होता है। शरीयत ने ऐसे खेल खेलने की इजाजत दी जिसमें जिस्मानी तौर पर भी फायदा, दीनी तौर पर भी फायदा। लिहाजा ऐसा खेल जिसमें कोई फायदा ही नहीं है लेकिन उसमें किसी हराम काम का मुर्तकिब नहीं हो रहा तो वो खेलना मकरूह होगा, क्यों, वक्त जाया कर रहा है, फायदा ही नहीं है कोई। मोमिन का काम ऐसा होना चाहिए या तो दुनिया में फायदा मिले या आखिरत में फायदा मिले। हमारा वक्त ऐसे थोड़ी है कि फजूल में हमें दे दिया गया। कुरान करीम की बड़ी बड़ी आयात है कि जिसके अंदर बड़ी वाज़ह तफसील बयान की गई है, ये समझना चाहिए अच्छे तरीके से। लिहाजा हाँ, छोटे मोटे खेल खेल सकते हैं, कोई घर में लूडो खेलना चाहिए, लूडो खेले, कैरम बोर्ड घर में बैठकर खेलना चाहे, नो गोट है खेलना चाहे, आपस में होते हैं बैठ के खेलें, चंद शरायत के साथ इजाजत है। शरायत अर्ज कर देता हूं, नंबर एक, खेल बजाते खुद मकसूद नहीं है, ये मकसूद नहीं खेल, ये क्यों है, इसलिए कि हम सब कामों में लगे रहे, अब थोड़ी सी जिस्म में थकावट आ गई, दिमाग थक गया है, अब थोड़ी सी तफरी है तबाह के लिए, अपने आप को दूसरे काम के लिए तैयार करना चाहते, तफरी लेना चाहते, इसके लिए शरीयत ने इजाजत दी, तुम थोड़ा सा इस तरह खेलो, थोड़ा तबीयत के अंदर चुस्ती आ जाए, हाँ जी, खुशी दूर हो जाए, चुस्ती आ जाए, इजाजत है, इसकी इजाजत है, इसको खेल सकते हैं। नंबर एक, खेल बजाते खुद मकसूद ना हो। नंबर दो, उसकी वजह से अल्लाह और बंदों के हुकूक जाया ना हो। ऐसा नहीं खेल हो रहा है, नमाज का टाइम हो गया, नमाज गई हाथ से, ऐसा नहीं है खेल में बैठे हुए और खेल ऐसा है अम्मा आवाज दे रही है, अब्बा आवाज दे रहे, कोई परवाह ही नहीं,
अम्मा अब्बा को तो छोड़ो, आज मियां बीवी का भी यही काम है। वो तो चलो जी अम्मा अब्बा आवाज दे रहे छोटे को, और यहां छोटा आवाज दे रहा बड़े को, बेटा आया अम्मा दूध पीना का दफा हो, खेल सकोरी पूरा नहीं हो रहा मेरा, तुझे दूध की पड़ी हुई है। ऐसे ही है ना घरों में, आप देखें इसका सकोरी पूरा नहीं होता, क्या करेगी ये मां थोड़ी है, मां तो ऐसा काम नहीं करती, मां मां बनकर दिखाए तो बेटा कभी मजा ले के मां से दूर हो जाए। आज बेटा मां के सामने खड़ा क्यों होता है, इसलिए कि मां ने मां बनकर नहीं दिखाया। पुरानी अम्माओं से जाकर पूछना चाहिए, दादी अम्मा से नानी अम्मा से, मां क्या होती है और औलाद के लिए उसका किरदार क्या होता है मां का, पता चल जाएगा। आज तो मां इसको अब्बा को भी फुर्सत नहीं है, बाज अब्बा ऐसा है वो बीवी आई कि आप जरा बच्चे को देख ले, मैं जरा खाना बना लूं, कब मेरा सकोरी पूरा नहीं हुआ था, बच्चे बच्चे उसको भी संभाल, खाना भी तो ही बना, अपना स्कोर पूरा करना है। ये मैं ऐसी बातें नहीं बता रहा, हकीकत है, घरों में ऐसा हो रहा है, स्कोर ही पूरे नहीं हो रहे, कोई किस गेम में फिरा हुआ है, कोई किस गेम में, 24 घंटे इसी काम में लगे हुए हैं, दुकान पे भी खड़ा है, जैसे फुर्सत आई ले नहीं निकला, चल शुरू हो गया, बड़ा अहम काम कर रहा है, गलत काम कर रहा है। और अगर उसके अंदर म्यूजिक है, नाजायज है, नाजायज अमल हो गया, म्यूजिक आ गया, हाँ जी फिल्में हो गई ड्रामे हो गई, क्यों नाजायज है, हम म्यूजिकल कंसर्ट आजकल होते हैं, नाजायज है, वक्त बर्बाद हो रहा है, वक्त न सिर्फ बर्बाद हो रहा है बल्कि गुनाह को जमा किया जा रहा है। जहां गाना आ गया, जहां ऐसी चीज आ गई गलत हो गई, नाजायज है, उस अमल को इजाजत नहीं है। फिर इजाजत किस चीज की है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस शरीफ में इजाजत दी, फरमाया तुमने करना खेल खेलना है, तीरंदाजी करो, तीरंदाजी करो, जिस्मानी फायदा भी है दीनी फायदा भी है, दुश्मन के खिलाफ लड़ने में मजबूत हो जाओगे, तुम्हारा निशाने पर जाकर तीर लगेगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद सहाबा इकराम को दुआ दी, दुआ दी हजरत साद रजी अल्लाह तआला को, हुजूर ने कहीं नहीं फरमाया, इनको फरमाया ऐ साद तुझ पर मेरे मां बाप कुर्बान तीर मार, कि तेरा तीर दुश्मन पर जाकर लगता है, मेरे मां बाप कुर्बान तुझ पर। तीरंदाजी के लिए हुक्म दिया, तीरंदाजी सीखो, घुड़सवारी सीखो, घुड़सवारी इसमें भी जिस्म मजबूत होता है और दुश्मन के खिलाफ लड़ने में मदद मिलती है, जिस्म मजबूत होता है, घुड़सवारी सीखो, ये आपने सलाह, तैराकी सीखो, तैराकी के अंदर भी जिस्म मजबूत होता है, तैराक होना चाहिए, हाँ तैराकी सीखे, तैराकी के अंदर आगे होगा, दौड़ एक दूसरे से दौड़ लगाई जाए। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ौजा मुतहरा हजरत अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा से दौड़ लगाई, हदीस में आता है, एक मरतबा दौड़ लगाई, अच्छा मियां बीवी कहां, अब ये दौड़ कहां, बाहर बाजार में तो नहीं लगा सकते, वो जगह हो जहां पर कोई देखने वाला नहीं है, अगर कोई ऐसा इंतजाम मौजूद है कि जहां पर महरम है, सिर्फ महरम, गैर महरम कोई नहीं है, तो वहां पर औरत मर्द के साथ जो उसका महरम है खेल सकती है, खेल कूद कर सकती है, वहां भाग सकती है। तो एक मरतबा अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा के साथ आपने दौड़ लगाई ऐसी जगह पर जहां कोई नहीं था, दौड़ लगाई तो हजरत अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा का उस वक्त जिस्म कमजोर था, कम था, वो आगे निकल गई। दूसरे मौके पर एक और मरतबा आप सफर में थे तो फरमाया हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को, चलो आज दौड़ लगाते हैं, दौड़ लगाई तो हुजूर आगे निकल गए, फरमाइए उसके बदले में आज मैं आगे निकल गया तुमसे। सुभान अल्लाह, ये क्या हो रहा है, ये तफरी नहीं है, आप सरसम ने करके दिखाई, करके दिखाई, अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा को हबशियों की तीर अंदाजी दिखवाई, और उनको हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हबशी जब तीर अंदाजी कर रहे थे उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था, इल्हु वलअबू फइन्नी अकरहु अन युरा फी दीनिकुम गिल्ज़तुन, ये इरशाद फरमाया कि खेलो कूदो, खेलो कूदो, मैं नापसंद करता हूं मैं तुम्हें दीन में सख्त देखूं, तुम्हारी तबीयत के अंदर सख्ती पैदा हो जाए। और एक और हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रब्बिहुल कुलूब साआतन फसाआतन, दिलों को राहत पहुंचाया करो कभी कभी, दिलों को राहत पहुंचाया करो कभी कभी, दिलों को भी राहत मिलनी चाहिए, तो ऐसे खेल खेलने की इजाजत है। और बीवी के साथ खेलना ये भी जायज है, दिल लगी करना बीवी के साथ जायज जगह है, इसमें इस हदीस में इसको भी फरमाया ये भी खेल मोमिन के लिए जायज है, तो बीवी के साथ दिल लगी करें जहां बीवी मौजूद है, नहीं मौजूद दूसरे जो बता दिए ये कर सकते हैं। तो बहरहाल, और अर्ज कर रहा था कि लूडो है, कैरम बोर्ड है, या इस तरह का खेल लेना चाहते हैं तो नंबर एक शर्त है खेल मकसूद ना हो, नंबर दो ये उसमें अल्लाह का हक और बंदे का हक ना मारा जाए, हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद में फर्क ना आए, और नंबर तीन ये है कि ऐसा मशगला ना हो सुबह से शाम तक उसी में मुनहमिक, न सुबह का पता है ना शाम का पता है ना खाने का पता है, बच्चे ऐसे मुनहमिक होते उनको रोटी की भी परवाह नहीं होती, लगे पड़े हाँ पबजी में लगा पड़ा है, फायरिंग हो रही है, दबा के मारा जा रहा है, ये फायरिंग यहीं बैठ के हो रही है, जरा मैदान जिहाद में निकल के देखना, वहां फायरिंग करके दिखाना तब पता चलेगा फायरिंग होती कि नहीं होती, हाँ यहां सारे काम हो रहे हैं बस यहीं बैठे बैठे हो रहे हैं बस, बाकी तो कुछ नहीं है, ये इतना ही नहमात नाजायज है, ये बच्चा काम का रहेगा ही नहीं, और आज हमारे बच्चे काम के है ही नहीं, इसलिए नहीं है कि हमने उनको जानबूझकर इन कामों के अंदर लगाया जिसकी वजह से सब कुछ उनके हाथ से चला गया। और उसके साथ शर्त है खेल में जुआ ना हो, और एक शर्त यह भी है लड़ाई झगड़ा भी ना हो,
ऐसा खेल रहा हूं जिसमें लड़ाई झगड़ा हो। अगर लड़ाई झगड़ा हो रहा है तो फिर ऐसी सूरत में खेल खेलने की इजाजत नहीं है, इसकी इजाजत नहीं होगी। तो इसलिए कि अगर घर में कभी इस तरह का खेल खेल लिया जाए, आपस में बैठे हैं और खेल रहे हैं, महरम महरम मर्द औरत वो बैठ के खेल सकते हैं, या सिर्फ लड़के लड़के, या सिर्फ औरतें औरतें, वो खेल खेलें कि जिसके अंदर शरीयत का कोई हुक्म ना टूट रहा हो, उसकी इजाजत है। बाकी दूसरे अमल की इजाजत नहीं, जो मैंने अर्ज कर दी। ये एक वाजे बात है। तफरी के लिए इंसान कहीं निकलना चाहे, किसी जगह सैर व तफरी के लिए जाना चाहे, किसी दूसरे इलाके के अंदर, जैसे लोग सैर व तफरी के लिए मरी की तरफ जाते हैं और गिलगित की तरफ जाते हैं, कश्मीर की तरफ जाते हैं, चित्राल की तरफ जाना जायज है। आप जाए, अपने बच्चों को भी लेके जाना है, जा सकते हैं, लेकिन पर्दे के अंदर, पर्दे के एहतमाम के साथ। उन चीजों को देखने से भी इंसान के जहन खुलता है, शरण इजाजत है। लेकिन शरीयत के दायरे में रहकर, हमारा काम सिर्फ यही नहीं है कि बस इसी चक्कर में ही लगे रहो, नहीं, असल है अल्लाह की रजा, असल है अल्लाह को राजी करना। इसके दरमियान दरमियान में ये तफरीह तबाह के लिए इस तरह के खेल कूद की भी शरीयत ने इजाजत दी है, इसलिए ये जहन में रखना जरूरी है। तो बाद लोग हंसना हंसना कोई मना नहीं है, ये मैं बार हाँ फिर अर्ज कर रहा हूं कि आमतौर पर जहन में आता है वो जी मस्जिद में बैठे हुए मौली साहब हंस रहे थे, हा? या फलाना वो बुजुर्ग है वो हंस रहा था, तो हंसना मना थोड़ी है। हमारे मुर्शिद रहमतुल्लाह फरमाया करते थे, आरिफ बिल्लाह मुजद्दद ज़माना रूमी सानी हजरत अकदस हज़रत मौलाना शाह की मोहम्मद अख्तर साहब नबुल्लाह मरकदो फरमाया, जब तुम पहली रात बीबी के पास गए थे तो हंस रहा था या क्या कर रहा था वहां पर? उस वक्त 12 बजे के गया था, उस वक्त तेरे चेहरे पर क्या थी? फरमाया, जब छोटा बच्चा पैदा होता है तो तुम उसको उंगली से छेड़ते हंसाते हो कि नहीं हंसाते? हंसाते हो, क्यों हंसाते हो? अगर हंसाना जुर्म है तो इसको क्यों हंसाया? हंसाना कोई जुर्म नहीं है। वो हंसी जो गैर महरम के साथ बैठकर आए, वो हंसी जो फिल्में देखते हुए आए, वो हंसी जो अल्लाह की नाफरमानी में आए, ये गलत है, ये दिलों को मुर्दा करती है। और वो हंसी जो अल्लाह की गफलत याद से गफलत में ना हो, दिल अल्लाह की तरफ है लेकिन मुस्कुराहट है, अल्लाह ताला से गाफिल होकर नहीं है, ये मुस्कुराहट बंदे के दिल को मुर्दा नहीं करती। हजरत ख्वाजा साहब ने एक मरतबा फरमाया था, हंसी भी है गो लबों पे हरदम, आंख भी मेरी तर नहीं है। हंसी भी है गो लबों पे हरदम, आंख भी मेरी तर नहीं है। जो दिल रो रहा है पैहम, किसी को इसकी खबर नहीं है कि अगर जो मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट है लेकिन दिल फिर भी अल्लाह की तरफ लगा हुआ है। ये होता है जब बंदा अल्लाह की तरफ मुतवज्जे है लेकिन हंसने वाली बात पे हंसता है। मुसलमान का दिल खुश करना भी इबादत है, ये ध्यान में रखना चाहिए। इसलिए मियां बीवी बैठे हैं, बच्चों के साथ बजाकर बातें नहीं करते, बात कर ली 5 मिनट 10 मिनट 15 मिनट बात कर ली, उनका दिल खुश हो गया, आपने इबादत की है, इबादत का सवाब मिलेगा इसके ऊपर। ये करना चाहिए ताकि तबीयतों के अंदर वो जो एक खुशकी आ जाती वो खुशकी दूर हो जाए। तो बहरहाल यहां बड़ा अहम इस बात को समझना जरूरी है कि जो लहव शरीयत ने मना किया ये वो वाले लहव हैं जिनके अंदर बंदे को दीन से गुमराह कर दिया जाए। हर ऐसा काम जो बंदे को अल्लाह के रास्ते से हटा दे, गुमराह कर दे, कुफर तक ले जाए, नाजायज है। हा? और है ऐसा खेल के जिसके अंदर शरीयत का कोई हुक्म टूट रहा हो, जुआ हो या लिबास पूरा ना हो, ऐसा खेल खेलने की इजाजत नहीं है बंदे को। हाँ, ऐसा खेल जिसका जिस्मानी तौर पर बंदे को फायदा हो, उखरबी तौर पर फायदा हो, जैसे मैंने चंद चीजें शुमार करवा दी, उन खेलों को खेल सकता है। औरतों के लिए घर में बैठकर वो औरतें अपने कामों में लग सकती हैं। पहली औरतें इन कामों में लगती थी, आजकल तो चूंकि मोबाइल आ गया ना, फुर्सत ही नहीं है, ना कुछ बनाना आता है ना कुछ सीना आता है। पहली औरतें सीने सिलाने में लगी रहती थी, औरतों को काम होता था, चरखा होता था, कातने लग जाती थी। एक ज़ईफ हदीस में औरत का खेल चरखा बताया गया कि उसके अंदर वो चूंकि रुई लाकर धागा बनाया जाता था, काता जाता था, वो उस कातने में सुबह से शाम तक लगी हुई है। तो वो नहीं है, तो आज सिलाई के अंदर लग जाए, कढ़ाई में लग जाए, जायज कामों में लग जाए। अपने आप को मसरूफियात देनी चाहिए, जायज मसरूफियात दे, हराम एक भी ना करें, गुना एक भी ना करें। सुबह से शाम तक सब काम अल्लाह तबारक व तआला अच्छा काम करवाएंगे और अपने फजल से सब ठीक होगा। दिल का खुश होना कोई गुनाह की बात है नहीं है, दिल खुश रहे बहुत अच्छी बात है। उस्ताद मोहतरम हज़रत मुफ्ती महमूद रशीद साहब रहमतुल्लाह ने फरमाया, अपनी औलाद को ये मत सिखाओ कि बेटा बड़े होकर तूने ये भी कमाना है, ये भी कमाना है, ये भी कमाना है, ये भी कमाना है, तूने बड़ी बिल्डिंगें बनानी है, तूने ये भी करना है, ये भी करना है। उसको कहो बेटा बड़े होकर ऐसे काम करने जिससे दिल खुश हो जाए बंदे का, अपने आप को खुश रखो बस, असल चीज ये। लेकिन अल्लाह की नाराजगी में नहीं, अल्लाह की रजामंदी में ये साथ जहन में रहना चाहिए। इन लोगों के बारे में फरमाया, ये जो लोग अल्लाह की याद से दूर करते हैं, इनके सामने जब कुरान पढ़ा जाए तो फिर इनकी क्या हालत होती है? ये मुंह मोड़कर ऐसे ही चलते हैं गोया बहरे हैं, इन्होंने सुना ही नहीं है, इनके कानों में बहरापन है, सुन ही नहीं रहे। ये उन लोगों की आदत है जो अल्लाह से दूर है, जो दीन से दूर है, जो जनाब नबी करीम सल्लम की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। अल अमान व लफीज, बाद मुसलमानों में आजकल ये कैफियत आना शुरू हो गई है। ये याद रखे, आगे आ रहा है कि जो लोग ईमान लाए, नेक अमाल किए, उनके लिए क्या है? फरमाया, उनके लिए जन्नत है, उनके लिए बागात है जिसमें हमेशा रहेंगे, अल्लाह का वादा है।
ईमान के बाद आमाल सालेहा बड़ी अहमियत रखते हैं। जो ईमान के बाद आमाल सालेहा करता रहता है करता रहता है करता रहता है, इसका ईमान तरोताजा रहता है, ये लाखों में भी पहचान लिया जाता है ये बंदा मोहम्मद ही है, ये हुजूर का सच्चा गुलाम है। इसकी मिसाल ऐसे ही है जैसे एक दरख्त है, दरख्त अगर उसकी जड़ खुश्क हो जाए तो वह दरख्त सूख जाता है और बिल्कुल सूख कर एक लकड़ी हो जाता है, फिर कोई बंदा नहीं पहचान सकता ये दरख्त आम का था या किसी और चीज का था, उसकी पहचान खत्म हो गई क्योंकि जड़ें उसकी कमजोर हुई तो वो दरख्त सूख गया, अब पता ही नहीं चलता किसका है। और अगर दरख्त हरा भरा हो, उसको पानी भी दिया जा रहा है, खाद भी दी जा रही है, तो लाखों में दरख्त पहचान लिया जाएगा, ये दरख्त आम का है, ये दरख्त फलां का है, ये खजूर का है, ये फलां है, ये फलां है, सारी चीजें पहचान ली जाएंगी उसकी। ईमान अगर आमाले साले हैं, ईमान की जड़ें मजबूत, ईमान हरा भरा, तो फिर खुशी में गमी में जागते हुए सोते हुए दिन में और रात में मस्जिद में और बाजार में हर जगह पर पहचान लिया जाएगा ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा उम्मती है। इसका जिस्म बताएगा, इसकी चाल ढाल बताएगी, इसकी गुफ्तार बताएगी, इसका किरदार बताएगा ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा उम्मती है। अमाल सालेहा बड़े जरूरी है, और जब अमाल निकलते हैं, अमाल न रहे तो ईमान कमजोर होता है, और बसा औकात अल्लाह बचाए ईमान हाथ से जाता रहता है। और आज ये कैफियत हो रही है, ये इसलिए मैं अर्ज कर रहा हूं, आज ये कैफियत हो रही है कि इंसान इतना दूर हुआ, इतना आज ईमान हाथ से जा रहा है, ईमान कमजोर तो था, ईमान जाने लग गया, जिसकी वजह से अब कुरान की कोई बात आए तो मुंह फेर कर निकल जाता है। आज आप देखें बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों में जहां बच्चे और बच्चियां पढ़ते, वहां अंदाजा नहीं लगाया जा सकता ये बच्चा मुसलमानों का है ये काफिर का है, ये बच्चा हिंदुओं का है या मुसलमान का है, इसके अंदर कोई आपस में पता नहीं चलता इनकी कैफियत क्या है। इनको दिखा जो कुछ रहे ना वही इनके अंदर जा रहा है, और जाते जाते ना कुरान सुनाया ना हदीस सुनाई ना सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अजमईन के वाकयात सुनाए। ये आज हमारे अंदर बड़ी कमी है, मैं पहले भी चंद दिन पहले अर्ज कर चुका, खुदा के लिए बड़ों की जिम्मेदारी है घर के अंदर थोड़ा सा आप वक्त मुकर्रर करें इनको सुनाएं। बच्चे वाकयात सुनते हैं, बड़ों की भी यही खासियत है, कहानी सुनते हैं वो, इसमें किताबें लिखी जा चुकी, आप पढ़े वो एक एक वाक्य रोजाना सुनाकर बच्चे की तरबियत करें, उसके दिल में हजरत सहाबा इकराम रिजवान अजमईन की मोहब्बत पक्की होगी, जनाब नबी करीम सल्लम की मोहब्बत पक्की होगी, अल्लाह ताला की मोहब्बत दिल में आएगी, और जब मोहब्बत आएगी ये खुद ब खुद दीन पर खड़ा हो जाएगा। इसलिए फरमाया कि जो लोग ईमान लाए नेक अमल किए उनके लिए तो बागात है, हमेशा उसमें रहेंगे और अल्लाह का वादा सच्चा है। फिर अल्लाह ताला ने अपनी वहदानियत और कुदरत को बयान फरमाया और क्या फरमाया, खलक समावात बगैर अमद इन तरौनहा, अल्लाह ताला ने आसमानों को पैदा किया और आसमान कई कोई ऐसा सुतून हमें नजर नहीं आता जो पता चले इस सुतून के तहत आसमान खड़ा है, अल्लाह ने आसमानों को थाम रखा है, हमें सुतून नजर नहीं आ रहे। ये कितनी बड़ी अल्लाह ताला की कुदरत की निशानी है, ये अल्लाह के हुक्म से थमा हुआ है। मेरे मुर्शिद रामुल्ला फरमाया करते हैं ऐसे मौके पर जब ये बात सामने आए, कुरान का ये तज़किरा सामने आए कि हमने आसमानों को बगैर सुतून के पैदा किया, वो सुतून जिसको तुम देखो तुम्हें नजर नहीं आते, मैं यूं कह दिया करो या अल्लाह आपने इतना बड़ा आसमान थाम रखा है, मेरा दिल तो छोटा सा है, इसको भी थाम लीजिए, दिल तो छोटा सा है इसको अल्लाह ने थाम लिया, काम बन गया, इसकी दुनिया भी बन गई आखिरत भी बन गई, आज हमारा दिल गड़बड़ कर रहा है, ये दिल बादशाह है, ये दिल आर्डर जारी करता है, यही कहता है तू गुनाह कर, तू यूं कर, तू यूं कर, ये हाथों को हुक्म देता है, आंख को हुक्म देता है, जबान को हुक्म देता है, कानों को हुक्म देता है, पूरे जिस्म को हुक्म देता है, और फिर इंसान उसी के पीछे चलता है। ये दिल सीधा, काम सीधा, दिल खराब, सारे काम खराब हो जाते हैं बंदे के। इसलिए अंबिया अलैहिस्सलाम ने दिलों पर मेहनत की और दिलों पर मेहनत करके दिल के बारे में अल्लाह से मांगा, या अल्लाह आप दिलों को फेरने वाले हैं, हमारे दिल को दीन की तरफ फेर दीजिए, आमाल की तरफ फेर दीजिए, ये हुजूर सल्लम ने दुआएं हमें सिखलाई है। तो खलक समावादी भी गई आमद इन तरह रहा वालका फिल अर्जी रवासी अंतमीद अबिकुम, फिर अल्लाह ताला ने जमीन पानी पर थी हरकत करती थी, इसकी हरकत रोकने के लिए बड़े बड़े पहाड़ अल्लाह ताला ने रख दिए। ये पहाड़ों का रखना ये भी बहुत बड़ी अल्लाह ताला की निशानी है, किसने रोक रखा है इसको, वो अल्लाह तबारक व तआला ने, वह बस सफी आमिन कुल्ली दाब्बा, और जमीन में हर किस्म के जानवर फैला दिए, हर किस्म के जानवर, और आसमान से पानी उतारा और उस पानी के जरिए हर उम्दा किस्म का अल्लाह तबारक व तआला ने नबातात पैदा फरमाए। बड़ी अल्लाह ताला ने यहां पर कुदरत की निशानियां बयान की, जमीन में हर किस्म के जानवर फैला दिए, दुनिया के अंदर पूरी दुनिया में हर किस्म का मौसम मौजूद है, सर्दी भी सख्त है कहीं कहीं, गर्मी सख्त है, हाँ जी मुख्तलिफ जगह है, वहां पर जहां सर्दी सख्त है बंदे भी जिंदा है, बच्चे भी जिंदा है, कीड़े मकोड़े भी जिंदा है,
अल्लाह ने उनके अंदर इतनी ताकत रखी वो उस सर्दी को सह सके। गर्मी बाज इलाकों में गर्मी इतनी शिद्दत से है कि बंदा जल जाए, बाज दरख्त जलने लग जाते हैं अगर किसी का वास्ता पड़ा हो। बाज दरख्त मैंने देखे सख्त गर्मी की वजह से आग लग गई उनके अंदर, इतनी गर्मी, लेकिन बंदे भी जिंदा, छोटे बच्चे भी जिंदा, कीड़ा मकोड़ा भी जिंदा। अल्लाह ने उनके अंदर इतनी ताकत रखी है वो इस मौसम को सहार सके। ये तो एसी वेसी बाद में आया है, सदियों से ये मौसम चले आ रहे हैं। उन्हीं मौसमों में जहां जहां जैसा मौसम, अल्लाह ने वैसा वैसा बंदों के अंदर सलाहियतें पैदा फरमा रखी है। ये अल्लाह की कुदरत है, ये अल्लाह की कुदरत है। दुनिया के अंदर को करके दिखाया ऐसा, आसमान से पानी बरसाया, ये पानी समंदर से गुबार बनकर मानसून की हवाओं से ये आसमान की तरफ बादल बनकर उठता है, वहीं नहीं बरस जाते। यहां से आप देखेंगे कराची से बादल दम आदम जा रहा है, जा रहा है, कहां जा रहा है, ये पहाड़ों की तरफ जा रहा है, पहाड़ी इलाके में जाकर बरसता है। वो समंदर का पानी कड़वा, पीने के काबिल नहीं, अल्लाह ने जब इसको बादलों में उठाया मीठा कर दिया, उठते ही बादलों में मीठा हो गया, जाकर बरसा, वहां से नदी नालों के जरिए से मीठा पानी हम तक पहुंचा, कुछ अल्लाह ने ग्लेशियर बना दिए, वहीं जम गया, जितनी जरूरत थी हम तक आ गया, बाकी जम गया। और जब गर्मी का मौसम आता है ग्लेशियर पिघलते हैं, वो पानी भी हमारी तरफ पहुंचना शुरू हो जाता है, लेकिन ग्लेशियर पूरा नहीं पिघलता, पूरा पिघल जाए दुनिया के अंदर सब चीजें खत्म हो जाए, सैलाब आ जाए और दुनिया में जिंदगी ना रहे, उतना पिघलता है जितनी जरूरत है। ये किसके हुक्म से हो रहा है? अल्लाह के हुक्म से हो रहा है, अल्लाह दिखा रहा है, अल्लाह ताला दे। ये दुनिया कोई निजाम बना सकता है ऐसा? कोई ऐसा निजाम बनाए? कोई ऐसा नहीं। गर्मी में अल्लाह ताला ऐसी चीजें पैदा फरमाते हैं जिनकी खासियत ठंडी है, और ठंडी ठंडक में सर्दी में ऐसी चीजें पैदा फरमाते हैं जिनकी खासियत गर्म है। ये कौन कर रहा है? अल्लाह तबारक व तआला कर रहे हैं। आप सहरा के अंदर जाके देखें, तरबूज सहराओं में पैदा होता है, क्यों? पानी की कमी है। पानी पैदा करने वाले अल्लाह ताला ने गर्मे वर्मे इस तरह की जितनी चीजें वो उन इलाकों में पैदा होती है ताकि इसके जरिए से इंसान की पानी की जरूरत पूरी हो। और पानी अल्लाह का ऐसी नेमत, पीने के भी काम आता है, नहाने के भी काम आता है, कपड़े धोने के भी काम आता है, और जमीन को सैराब करने के भी काम आता है। ये पानी ऐसी नेमत, इसीलिए फरमाया पानी जब पियो बिस्मिल्लाह पढ़कर पियो, तीन घुसांस में पियो, अल्लाह का शुक्र अदा करो। मामूली नेमत नहीं, अल्लाह ने बहुत बड़ी नेमत अदा फरमा रखी है। आज यही पानी हम जाया करते हैं, वुजू करते हुए नल खुल गया तो खुल गया, जाने दो जितना पानी निकल सकता है निकले। ये जो हमारे यहां लोटा है ना, इससे भी छोटा बर्तन हुआ करता था जिसमें जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुजू फरमाया करते थे। हदीस में उसकी पैमाइश आई है, उसमें वुजू फरमाते, और हुजूर से बढ़कर कोई पाकीजगी इख्तियार करने वाला नहीं। जब आपका वुजू हो सकता तो मेरा और आपका क्यों नहीं हो सकता? हो सकता है, आधी हो गए, नहाने के लिए जाए 15-15 मिनट तक शावर चलता रहता है और पानी बह रहा है, बह रहा है, बह रहा है, कोई परवाह नहीं। औरतें बर्तन धोने के लिए नल खोल दिया, पानी निकल रहा है, अभी बर्तन को साबुन लग रहा है, साबुन लगाने के वक्त तो पानी बंद कर दो, नहीं वो चल रहा है, चल रहा है, क्यों? मुफ्त में मिल गया। पानी की नेमत जाया की जा रही है, ये नाशुक्री है अल्लाह ताला की नेमत की, समझ लेना चाहिए। हमने सीखा ही नहीं कुछ, सीखे ये बातें सीखने की है। वुजू करे, पानी जो है कम इस्तेमाल करें, नहाए पानी कम इस्तेमाल करें, शावर में नहाया जा सकता है। ये थोड़ी थोड़ी शावर पूरा फुल खोल दिया जाए, थोड़ा खोलो, इतना खोलो जिस समय पानी बहने लग जाए, इतने शावर से भी हम नहा सकते हैं, कम पानी इस्तेमाल होगा। ये नहीं कहा जा सकता कि पानी तो बड़ी वाफर मिकदार में है। जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहर पर बैठे हुए उसके बारे में इरशाद फरमाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा देखा कि पानी ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है वुजू में, फरमाया ये कैसा इसराफ है? उन्होंने कहा वुजू में भी इसराफ, वुजू में भी इसराफ, आपने तीन मरतबा से जायद अपना उज्व धोने से मना फरमाया, मना फरमाया, फरमाया जिसने तीन मरतबा से जायद धोया उसने जुल्म किया। मामूली बात नहीं है, समझने की बात है। तीन मरतबा धोना कब होता है? एक मरतबा पूरा उज्व धो लिया, ये एक मरतबा हो गया। अब चाहे एक मरतबा धोने में आपको दो मरतबा पानी लगाना पड़े, तीन मरतबा पानी लगाना पड़े, जब तक पूरा उज्व नहीं धोएगा एक मरतबा शुमार नहीं होगा। ये तीन मरतबा धोने के बाद अब जो पानी लगा रहा है गलत लगा रहा है, क्योंकि तीन मरतबा सुन्नत पूरी हो गई, फर्ज भी पूरा हो गया, सुन्नत भी पूरी हो गई, अब क्यों इस्तेमाल कर रहा है? अब ये जुल्म कर रहा है, गलत कर रहा है, इसराफ कर रहा है। हुजूर ने फरमाया अगर चे वो जारी नहर पर ही क्यों ना बैठा हो तब भी जायद पानी इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं है। आप अंदाजा लगाओ, हमारा पानी तो नाली में चला जाएगा ना, नाली में गया, बेकार हो गया, जाया हो गया, कोई फायदा नहीं है। और नहर पर बैठकर वुजू किया, पानी दोबारा नहर में चला गया, जाया नहीं हुआ, वो नहर का दोबारा हिस्सा बन गया, और नहर का पानी चलता हुआ है, वो पानी सारा पाक है, सारा पाक है। आगे कोई और इस्तेमाल कर ले, तीसरा कर ले, दसियों कर ले, सब इस्तेमाल कर सकते। वहां भी फरमाया इसराफ मना है, और हम क्या कर रहे हैं? समझना चाहिए, औरतों को भी समझना चाहिए, घरों में पानी का इस्तेमाल कम करो। ये ना समझो हमारे पास पानी बहुत है, नहीं, अल्लाह की नेमत तरीके से इस्तेमाल की जाती है। तरीका जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अता फरमाया है,
اور اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے مردہ زمینوں کو زندہ فرما دیا، زمینیں زندہ ہو گئی، ان کے اندر قسم قسم کی چیزیں پیدا فرما دی. فرمایا یہ تو اللہ کی مخلوق ہے، ذرا تم بھی دکھاؤ جن کے نام لیوا تم ہو، جن کے پیچھے جاتے ہو، جن بتوں کے نام پر تم چڑھاوے دیتے ہو، جن کو تم نے اپنا معبود بنا رکھا ہے، ذرا ان کا بھی دکھاؤ انہوں نے کون سی مخلوق پیدا کی ہے. کتنی واضح بات ہے اللہ کی، ذرا وہ بھی تو دکھاؤ. یہ ساری مخلوق تو اللہ کی، اللہ کے علاوہ کون ہے جس نے اللہ جیسی کوئی مخلوق پیدا کی؟ کوئی بھی نہیں ہے. ظالم لوگ تو کھلی گمراہی کے اندر ہیں، کھلی گمراہی میں. اس لیے بڑی واضح طور پر یہ بات فرما دی گئی. اس کے بعد قرآن کریم میں اگلے رکوع سے حضرت لقمان حکیم رحمت اللہ علیہ ان کا تذکرہ فرمایا. ان کے بارے میں صرف موٹی سی باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں، ابھی آگے تفصیل میں اس لیے نہیں جا رہا، بڑی اہم باتیں. ایک والد اپنے بیٹے کی تربیت کس طرح کرے، سارا اس آگے جتنا حضرت لقمان حکیم رحمت اللہ علیہ کی اپنی بیٹے کو نصیحتیں ہیں، یہ ایک باپ کی تربیت، باپ کی اولاد کی تربیت کے لیے بڑی مفید ہے، اس لیے بڑی اہم ہے. ان میں سے ایک ایک بات اپنے ذہن میں رکھنے کی اور اپنی اولاد کی تربیت کرنے میں ہمارے لیے بڑی مفید ثابت ہوگی. اور ان کو حکیم کس نے کہا؟ میں نے اور آپ نے نہیں، قرآن کریم میں فرمایا اللہ نے ان کو حکمت دی. کس نے دی؟ اللہ نے حکمت دی. اور جس کو اللہ نے حکمت دی ہو تو اس کی حکمت کے کیا کہنے، ان کی دانش مندی کے کیا کہنے. حکمت کس کو کہتے ہیں؟ دانش مندی کو، سمجھ کو، فہم کو، بردباری کو، ایسا علم جس پر عمل ہو اور وہ ایسی باتیں اس کی زبان سے نکلتی ہیں جو دل پر اثر کرتی ہوئی چلی جاتی ہیں، یہ حکمت ہے. حدیث میں بھی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکمت کے بارے میں عجیب ارشاد فرمایا ہے اور وہ باتیں ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا رأیتم العبد، جب تم کسی بندے کو دیکھو، ایسا بندہ جس کو دنیا میں زہد عطا کیا گیا. زہد کہتے ہیں دنیا میں ہے، دنیا میں ہے، دنیا ہاتھ میں ہے، دنیا جیب میں ہے، لیکن دل میں نہیں، دل میں مولا ہے، دل میں مولا ہے. وہ دنیا میں سب چیزیں اس کے ارد گرد گھوم رہی ہیں، کار بھی ہے، کاروبار بھی ہے، سب ہے، لیکن دل میں کون ہے؟ دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. یہ ہوتا ہے زہد، سب کچھ ہوتے ہوئے دنیا سے بے رغبت، دنیا سے دل لگا ہوا نہیں ہے. دل کس سے لگا ہوا ہے؟ دنیا کے خالق سے لگا ہوا ہے، اس کو کہتے ہیں زہد. فرمایا جب تم کسی کو دیکھو نا، اللہ نے کسی کو زہد عطا فرما رکھا ہے، ایک بات. نمبر دو، وقلت منطق، کم بولنا، کم بولنا، ادھر ادھر کی فضول باتیں نہیں کرتا، جب بھی کرتا ہے کام کی بات کرتا ہے. فاقتربوا منہ، اس کے قریب رہا کرو. فإنہ یلقی الحکمۃ، کیونکہ اس کو حکمت کی باتیں اللہ کی جانب سے القا کی جاتی ہیں. یہ صرف حکمت وہی نہیں، یہاں بھی ہے کہ جو بندہ چاہے میرے اندر حکمت آ جائے تو کیا کرے، دنیا سے زہد اختیار کرے، اپنی زبان پر کنٹرول کر لے، اللہ تبارک و تعالیٰ دل میں وہ باتیں عطا فرمانا شروع کر دیں گے. ایک بزرگ نے بڑی پیاری مثال دی، یہ سیپ ہی آپ نے دیکھی ہوگی، سیپ، اس کے ذریعے آج کل بہت ساری چیزیں بنائی جاتی ہیں. اس کے اندر ایک چھوٹا سا کیڑا ہوتا ہے، یہ چھوٹا سا کیڑا، یہ عموماً سمندروں کے اندر کناروں پر آپ کو ملتی ہے، وہاں سمندر میں ریت میں دھسی ہوئی ملتی ہے. اس میں کیڑا ہے، یہ پورے سال میں یہ کیڑا ایک مرتبہ منہ کھولتا ہے، اس میں سے نکلے گا باہر اور منہ کھولے گا. جب یہ منہ کھولتا ہے برسات کے زمانے میں، برسات کے زمانے میں باہر نکلتا ہے، بارش ہو رہی ہے اور منہ کھولتا ہے، بارش جب ہو رہی ہو کوئی ایک قطرہ بارش کا اس کے منہ کے ذریعے اس کے پیٹ میں چلا جائے، یہ منہ بند کر لیتا ہے، پورے سال کے لیے دوبارہ نہیں کھولتا. اللہ اس بارش کے قطرے کو اس کے اندر موتی بنا دیتے ہیں، یہ اللہ کی قدرت ہے. اس لیے ڈھونڈا جاتا ہے، آج کل بہت سارے لوگ ڈھونڈتے ہیں اس کو، آپ نے دیکھا ہوگا بہت ساری ویڈیوز بھی اس پر چلتی ہیں کہ ہمیں یہ ملا، یہ ملا. اس سیب کو کھولتے ہیں، اندر سے موتی نکلتا ہے. یہ کس نے بنایا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے. کس پر بنایا؟ وہ بزرگ فرماتے ہیں اس نے پورے سال اپنا منہ بند رکھا، ایک بار کھولا، اللہ نے اس کے اندر جو چیز ڈالی موتی بن کر نکلی. فرمایا اپنی زبان کو بند رکھو، جب تمہاری زبان کھلے گی تو اللہ زبان سے موتی جیسی باتیں نکلوائیں گے، موتی نکلیں گے. آج ہماری زبان سے گالیاں نکلتی ہیں، زبان سے کیا نکلتا ہے؟ اول بول نکلتا ہے، گالیاں نکلتی ہیں، غیبتیں نکلتی ہیں، چغلیاں نکلتی ہیں، بہتان نکلتے ہیں، پھر کیا نکلے گا؟ پھر قرآن کی باتیں نکلیں گی، پھر حدیث کی باتیں نکلے گی. یہ ہے حکمت، جس کو حکمت دے دی گئی. اور ایک حدیث میں قرآن کریم میں فرمایا وَمَن يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا، جس کو حکمت دے دی گئی اس کو خیر کثیر عطا فرما دی گئی. اور ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کوئی بندہ دنیا میں زہد اختیار نہیں کرتا، یعنی دنیا کے اندر ہے، دل میں دنیا نہیں، دل میں اللہ ہے. ٹھیک، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دل میں حکمت پیدا فرماتے ہیں اور اس کی زبان سے حکمت والی باتیں جاری کر دیتے ہیں. اللہ اس کو دنیا کا عیب دکھا دیتے ہیں، یعنی اس کے دل کی آنکھیں کھل گئی، دنیا کا عیب نظر آ جاتا ہے، دنیا کی بیماری بھی دکھتی ہے، دنیا کے بیماری کے علاج کے لیے دوا بھی نظر آتی ہے.
दवा भी नजर आती है। और फरमाया अल्लाह ताला उस बंदे को दुनिया से ईमान की सलामती के साथ निकालकर दारुस्सलाम जन्नत तक पहुंचा देते हैं। ये कौन बंदा है जिसके दिल में हिकमत अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा फरमाई। ये हिकमत है, दानिशमंदी है जो अल्लाह अता फरमाते। तो यहां हजरत लुकमान, लुकमान हकीम हिकमत अता फरमाई गई। इनके बारे में ये बात सब मुफस्सरीन, अक्सर मुफस्सरीन इस पर मुत्तफिक है, ये नबी नहीं थे, हकीम थे। हकीम से मुराद अल्लाह ताला ने इनको हिकमत की बातें अता फरमाई थी, हिकमत की बातें अता फरमाई थी। और बहुत बड़े बुजुर्ग थे, अल्लाह ताला ने इनकी हिकमत की बातें यहां नकल की है। एक मरतबा ये कहीं पर बात फरमा रहे थे तो एक इनके साथ जो जानने वाला बंदा था वो आया, कहा कि तू भी तो चरवाहा था मेरे साथ, ये तेरे पास इतनी हिकमत विकमत की बातें कहां से आने लग गई, कहां से सुनाना शुरू कर दी। तो उन्होंने इरशाद फरमाया कि मैंने दो कामों का एहतमाम किया, नंबर एक मैंने हमेशा सच बोला है, नंबर दो मैं फजूल बातों से इज्तिनाब करता हूं। इन दो की बरकत से अल्लाह ने हिकमत मेरी जबान पर जारी कर दी है। आज यही दो चीजों की कमी है हमारे अंदर, सच बोलना और फजूल बातों से इज्तिनाब नहीं हो रहा। और एक और रिवायत में है, फरमाया किसी ने पूछा कि आपको यह मकाम कैसे मिला, फरमाया मैंने चंद काम किए जिनसे अल्लाह ने मुझे इस मकाम तक पहुंचाया, अगर तुम भी वो काम करो अल्लाह तुम्हें भी इस मकाम तक पहुंचा देंगे। अब ये तो बड़ी अहम बात, ये तो सुनने वाली कि कौन से वो काम थे, वो काम अहादीस में आए हैं, वो चंद काम शुमार करवा देते हैं जो उन्होंने शुमार करवाया, कि वो चीजें हमारे अंदर आ गई तो अल्लाह हिकमत जरूर नसीब फरमा देंगे। हिकमत से क्या होगा, दिल की आंख खुलेगी, दुनिया की रंगीनियां वो कभी हमारे ऊपर मुतासिर नहीं होंगी, बल्कि हम दुनिया की हकीकत दुनिया को लोगों को बताएंगे और बताएंगे इस दुनिया की ये जो रंगीनियां हैं ये हमारे ऊपर हावी हो रही है, इनसे छुटकारा कैसे होगा, मौला मिलेगा कैसे, ये बताएंगे। तो वो कौन सी बातें, फरमाया नंबर एक मैंने हमेशा एहतमाम किया, अपनी नजर नीची रखी है, गैर महरम को नहीं देखा, निगाह नीची रखना, कुरान करीम में भी फरमाया गया अपनी निगाह को पस्त रखा, किसी नामहरम को नहीं देखा। नंबर दो फरमाया जबान बंद रखना, इसके बारे में अर्ज कर चुका अभी, जबान। नंबर तीन हलाल रोजी पर कनाआत करना, हलाल रोजी पर कनाआत की, हराम की तरफ नहीं किया, जितनी अल्लाह ने हलाल रोजी दी कनाआत कर ली, बस इस पर अल्लाह का शुक्र अदा किया। नंबर चार फरमाया शर्मगाह की हिफाजत की, गलत जगह इस्तेमाल नहीं की। नंबर पांच बात में सच्चाई, बात में हमेशा सच्चाई। नंबर छह अहद को पूरा करना, जिससे मैंने अहद कर लिया, मुआहदा कर लिया उसको पूरा किया। नंबर सात मेहमान का इकराम करना, मेहमान आ गया उसका इकराम किया। नंबर आठ पड़ोसी की हिफाजत करना। नंबर नौ फजूल काम और कलाम छोड़ देना, ये मैंने काम किया अल्लाह ने आज मुझे इस दर्जे पर पहुंचा दिया। ये वो बातें जो अहदीस में बयान की गई हैं और हर मुसलमान के अंदर होनी चाहिए, इसको इख्तियार करना चाहिए। और ये हजरत लुकमान के बारे में आता है, ये रंग के काले थे, हजरत सईद इब्ने मुसय्यिब रहमतुल्लाह अलैह के पास, बहुत बड़े ताबीन में से हैं, उनके पास एक हबशी गुलाम आया। हबशी गुलाम वो होता है जो काले रंग का होता है, वो आया कोई मसला पूछने के लिए। तो हजरत सईद इब्ने मुसय्यिब रहमतुल्लाह ने उसको जरा देखा तो इरशाद फरमाया कि तू कभी अपनी स्याह रंगत पर काले होने पर गम न करना। आजकल ये भी एक बड़ी मुसीबत बनी हुई है, औरतों में भी मर्दों में भी रंगत को क्या करना, सफेद कर लो, हाँ जी कोई ना कोई व्हाइटनेस का आजकल कैप्सूल भी आ रहा है और इंजेक्शन भी आ रहे हैं, आप व्हाइटनेस की तरफ चले जाएंगे। वो चेहरा अगर आपका व्हाइट हो गया, दिल अंदर से काला है, तो इसको सफेद करने का फायदा है कोई? दुनिया तो मरेगी, दुनिया मरेगी चेहरे के सफेद होने पर, लेकिन दिल काला है रब के यहां मंजूर नहीं। अल्लाह के यहां नजर किस पर है? अल्लाह दिल पर नजर रखते हैं। इन अल्लाह ला यंजुरु इला कुलूब इला अमालिकुम व इला अमवालिकुम। और एक रिवायत के मुताबिक है अल्लाह तबारक व तआला ना तुम्हारे माल को देखते हैं ना तुम्हारे अमाल को देखते हैं, और अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे दिल को देखते हैं, दिल में क्या लेकर आया, दिल को कैसे सफेद और चमकता हुआ बनाना है, ये कुरान और हदीस ने हमें बताया है। तो हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह तआला अनु जो जहां पर आपकी वफात हुई और आपका मजार है, बड़े बड़े बादशाहों ने तमन्ना की कि हमारा हमारी कबर हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह की कबर के करीब आ जाए, बड़े बड़ों ने तमन्ना की। तो बहरहाल तो फरमाया तो अपने काले होने पर गम मत करना। तीन बंदे तुझे बताता हूं जो दुनिया में बड़े अजीम शान थे लेकिन रंगत के काले थे, बड़े अजीम शान। उनमें नंबर एक हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह तआला अन्हु, हाँ जी कैसा अल्लाह ताला ने मकाम चमकाया और कहां तक पहुंचाया सबको पता है, और नाम लिया जाता है रजी अल्लाह तआला अन्हु, हाँ जिनको हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु सैयद कहकर पुकारा करते थे, हमारे सरदार मेरे सरदार ये कहकर पुकारा करते थे। तो एक ये, और दूसरे हजरत महजा, ये हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु के आजाद करदा गुलाम थे,
اور نمبر تین فرمایا حضرت لقمان، یہ تینوں حبشی تھے. تو فرمایا کبھی تو غم نہ کرنا کہ میرا رنگ ایسا ہے، ان کا رنگ بھی ایسا تھا، لیکن اللہ کیا مقام ان کا کیسا ہے، مقام کیسا ہے، اصل وہاں کا مقام دیکھا جاتا ہے، یہاں نہیں ہم ایسے رہے یا کہ ویسے رہے، وہاں دیکھنا ہے کیسے رہے. دنیا تو گزر جائے گی، آخرت کا اصل اعتبار ہے، اس لیے ان چکروں میں بھی زیادہ نہیں پڑنا چاہیے. اعمال اگر دل میں آ جائے نا، چہرہ ترجمان دل ہے، ہمیشہ یاد رکھیں چہرہ ترجمان دل ہے. اور جب چہرہ ترجمان دل ہے، چہرے پر اگرچہ بظاہر رنگت سفید نہ ہو، لیکن اگر دل چمک رہا ہے تو کالے چہرے بھی ہم نے چمکتے ہوئے دیکھے ہیں، چہرہ بھی چمکے گا. اس لیے کہ دل کے اندر کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت ہے، وہی چہرے سے ظاہر ہو رہی ہے، ہر کوئی اس سے محبت کر رہا ہے، ہر کوئی اس کے قریب جا رہا ہے. تو رنگت پر کچھ نہیں رکھا، اصل رکھا ہے دل پر، دل کی طرف توجہ کرنے کی ضرورت. اس لیے آئندہ میں انشاءاللہ درس سے اس کو شروع کروں گا، اور اس میں بڑی اہم باتیں جو ہمیں بڑی سمجھداری کے ساتھ سننی ہے، سمجھنی ہے، اور پھر اپنی زندگی میں لانا ہے. اگر ہم نے لے آئے تو انشاءاللہ گھر میں ایک انقلاب پیدا ہوگا. ہاں گھر میں انقلاب، عورتیں بھی سن رہی ہیں، عورتیں بھی اس باتوں کی طرف توجہ کریں، وہ بھی اپنی زندگی میں لائیں، اور جو کچھ آج ہم نے سنا اس کو بھی اپنے عمل میں لانے کی کوشش کریں. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. مولا کریم، اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، جاز الجلال والاکرام، یا اللہ یا ارحم الراحمین، یا اللہ یا ارحم الراحمین، مرتے دم تک ہم سب کو اسی طرح دین کے ساتھ وابستہ رکھیے گا جس طرح یا اللہ اب آپ نے ہمیں قرآن سننے سنانے، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سننے سنانے کے لیے جمع فرمایا. یا اللہ اسی طرح مرتے دم تک ہمیں قرآن کریم سننے سنانے، اپنے محبوب کی باتیں سننے اور سنانے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم، اے الہ العالمین، ہماری زبان کو زبان کی تمام گناہوں سے محفوظ فرما. یا اللہ اس زبان کو تلاوت کا چسکا لگا دیجئے، اس زبان کو قرآن کریم کی تلاوت میں اپنی یاد میں مصروف فرما دیجئے. مولا کریم، اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذل جلالی والاکرام، قرآن کو ہمارے دل کا موسم بہار بنا دیجئے. مولا کریم، ہمارے کانوں کی لذت قرآن کی تلاوت سننے میں رکھ دیجئے. مولا کریم، اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذل جلالی والاکرام، یا مولا کریم، اے الہ العالمین، آپ کی قدرت کی نشانیاں قدم قدم پر ہمیں سمجھاتی ہیں کہ آپ کے سامنے سر بسجود ہو جائیں. مولا کریم، ہمیں قدم قدم پر یا اللہ آپ کے حکموں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارے والدین، بیوی، بچوں، بہن بھائیوں، دوستوں، احباب، تمام رشتہ داروں کی، اہل پاکستان کی، پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما دیجئے. مولا کریم، الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام، یا ارحم الراحمین، جو کچھ ہم نے سنا یا اللہ سنایا، یا اللہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جتنی آپ کی نعمتیں ہیں یا اللہ ان کو ضائع کرنے سے بچنے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم، آپ کی نعمتوں کو یا اللہ آپ کی عبادت میں لگانے کی توفیق عطا فرما. اے الہ العالمین، ہم سب کی عمر میں نیک اعمال کے ساتھ اضافہ اور برکت فرما دیجئے. مولا کریم، اچانک موت سے ہم سب کی حفاظت فرما دیجئے. جسم کا کوئی عضو ضائع ہو جانے سے ہم سب کی حفاظت فرما. ایکسیڈنٹ سے ہم سب کی حفاظت فرما. تھانے، عدالتوں، کچہریوں سے، ہسپتالوں سے ہم سب کی حفاظت فرما. موذی بیماریوں سے، ایسی بیماریاں جس سے انسان زندہ ہوتے ہوئے بھی مرا ہوا ہوتا ہے، مولا کریم ایسی ہر بیماری سے ہم سب کی حفاظت فرما. یا اللہ ایسی بیماریاں جو انسان کو بالکل لاغر کر دے، کمزور کر دے، ایسی ہر بیماری سے ہم سب کی حفاظت فرما. مولا کریم، الہ العالمین، صحت کے خزانوں سے، صحت کی دولت سے مالا مال فرما. جتنے بیمار ہیں ہم میں سے، گھروں میں، ہسپتالوں میں، یا جنہوں نے دعا کے لیے کہا، کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے، یا امید رکھتے ہیں یا پیغام پہنچا نہ پہنچ سکا، مولا کریم ان سب تمام بیماروں کو مکمل صحت نصیب فرما. جن کا جو علاج چل رہا اسی میں شفا رکھ دیجیے. مولا کریم ہمیں نیک
حکمران اور نیک قیادت نصیب فرما، ایسی قیادت جو دین کے حق میں، ملک و ملت کے حق میں فائدہ مند ہو، یا اللہ ایسی قیادت ہمیں نصیب فرما۔ مولا کریم الہ العالمین ارحم الراحمین ہمیں قرآن و سنت پر پورا پورا چلنے کی توفیق عطا فرما۔ مولا کریم جہاں جہاں ہمارے جذبات آڑے آتے ہیں، یا اللہ ان جذبات کو نیچا کر کے اپنا حکم اوپر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ مولا کریم الہ العالمین ارحم الراحمین یا ذل جلال و الاکرام ہم سب کے دلوں میں اپنی اشد محبت عطا فرما، اپنا پیار نصیب فرما۔ با حیا با خدا با وفا بنا، با حیا با خدا با وفا بنا، با حیا با خدا با وفا بنا۔ مولا کریم الہ العالمین اے ارحم الراحمین جتنے بھی جتنے ہمارے اعزہ اقربا جاننے پہچاننے والوں میں سے، والدین میں سے، بیوی بچوں میں سے، اولاد میں سے، رشتہ داروں میں سے، جو بھی دنیا سے چلے گئے، سب کی قبروں کو نور سے منور فرما، سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما، سب کی آخرت کی منازل آسان فرما، ہم سب کو مرنے سے پہلے موت کی تیاری کی توفیق عطا فرما۔ ہم جیسے جن کے دونوں والدین یا ایک دنیا سے چلے گئے، ہمیں ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا، ایسے اعمال کرنے والا بنا ان کی قبر ٹھنڈی ہونا شروع ہو جائے، یہاں سے اعمال ان تک پہنچنا شروع ہو جائے۔ مولا کریم اے الہ العالمین اے ارحم الراحمین دین پر ثابت قدم فرما، دین پر ثابت قدم فرما۔ یا اللہ یا الہ العالمین یا ارحم الراحمین امت مسلمہ کو عروج عطا فرما، یا الہ العالمین امت مسلمہ کو عروج عطا فرما، یا الہ العالمین یا ارحم الراحمین فلسطین اور غزہ کے مسلمانوں کی مدد فرما، یا اللہ حماس کے مجاہدین کی نصرت فرما، ان کا روب اور دبدبہ یا اللہ دشمنوں کے دلوں پر ان کی دھاک بٹھا دے، وہ ان کا سامنا نہ کر سکے۔ یا الہ العالمین یا ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام یا اللہ سیہونیوں کی جتنی ٹیکنالوجی مسلمانوں کے خلاف استعمال کر رہے ہیں، چاہے وہ امریکہ یورپ کی ہو، یا اللہ سب تباہ و برباد فرما، سب تباہ و برباد فرما، اور مسلمانوں کے ہاتھوں میں کنکر اور پتھر کو بھی آپ گولا اور گولی کی صورت میں ہم تک پہنچا۔ مولا کریم اے الہ العالمین اے ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام ہمیں ان مجاہدین کی اور فلسطینی مسلمانوں کی، غزہ کے مسلمانوں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ان تک پہنچنے میں غذا اور دوا کے جو رکاوٹیں سب دور فرما، سب دور فرما۔ رب الہ العالمین اے ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام تمام مسلمان حکمرانوں میں دینی حمیت عطا فرما، دینی غیرت عطا فرما، مسلمانوں کو کافروں کے سامنے کھڑا ہونے کی توفیق عطا فرما۔ اے الہ العالمین مسجد اقصی کو آزاد فرما، مسجد اقصی کو آزاد فرما، مسجد اقصی کو آزاد فرما۔ یا اللہ یہ وہ لوگ ہیں جو پوری امت مسلمہ کی طرف سے کھڑے ہو کر مسجد نبوی اور مسجد حرام دونوں کی حفاظت کا فریضہ ادا کر رہے ہیں۔ مولا کریم ان کے قدموں کو ثابت قدم فرما کر یا اللہ ان کو نصرت سے ہمکنار فرما، فتح و نصرت سے ہمکنار فرما۔ مولا کریم اے الہ العالمین اے ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام جتنے یہاں حاضرین موجود ہیں، جتنی خواتین موجود ہیں، مجھ سمیت ہم سب کے دلوں میں جتنی جائز تمنائیں سب پوری فرما۔ اللہم کل خیر لکل مسلم و مسلمہ، اللہم ارحم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین یا رب العالمین۔